हो गया चालू कैमरा अपना। सत श्री अकाल दोस्तों साहब नूं। आपां अज तुहानूं दिखाउणे नवीं चीज़। आपां कराइए रसोई तैयार। रसोई कराइए तैयार ते तुहानूं दिखाउणे अज आपां अपनी रसोई इत्थों हो जांदी शुरू। ये रखे दा सिलेंडर नमोनियम दी है, पता नहीं लगता लकड़ है कि नमोनियम है। पहला दराज आ इत्थों ऑटोमैटिक नहीं बंद होना। उदों बाद आ गया अपना आह चकला बेलना, जो समान बिच ही पिया उन्होंने धरन वाला साफ सफाई करके मैं वीडियो बना के जरूर। ये चकला बेलना वगैरह धरन वाला आह वाला आ गया। कोई होर भांडे भूंडे कुछ भी धरी चल, बहुत सोहना वधिया बनाया ये। आदमी भांडे भूंडे पाए अं समार के पाने वाले शुरू करते हैं पाने। इत्थों आ गया अपना आटे की ढोली वाला आटा रखना खातर। आ गया कॉर्नर। देखो यानी की खुंदा जे थोड़ा समान इत्थों ही निकली आंदा है तां कढ लो, जो उधर वाली साइड है फिर नहीं निकलता तो फिर इधर माड़ा पीछे होके वीडियो बना। फिर आई खुल आंदा है ते ए घूम भी आंदा है। ये विच लगियां जा गए घूमण वालियां, घूमण वास्ते ते बहुत सोहनी चीज़ बनाई है। ये वाली चीज़ भी सब तो घैंट है, मेरी फेवरेट चीज़ है। ऐ हो जाता बंद। आ गया मतलब अपना तेल तूल वाले रखने वास्ते किन्नी कुन्नी। इधर आ गया अपना तीन लग गया ये डस्टबीन वगैरह रखना या कोई होर कोई वाधू चीज़ थले रखने वाली है वो रख सकते। एक खास गल होर है, ये थले लगे टायर। ये सारा ये बाहर निकल आता है, सारा बाहर कढ़ के साफ सूफ करके फिर इन आप पा ही सकते। कोई मर्जी हो बंदा अपना घर का उही पा सकता है। फिर हम आप दिखाने तां तो आ गया अपना इतने मान लो भांडे वाली जाली थल्ले ये आर पार ही है। इहदा करके पानी जिहड़ा इहदे विच आके डिग पैंदा। भांडे धो ते मूधे मारो इह थोड़ी जी दिक्कत आउंदी है जो भांडे धोने वेले ना। इधरों आए धो के रखने हैं उन्होंने आ बजदे हैं। थोड़ा जिहा हुंदा तां है कोई नवां नवां करके है तां नमोनीयम दा ये बहुत वधिया बनाई भी अपनी रसोई। एक आ गया ये शीशा लग्या, ये भी वधिया समान बहुत टिकदा इन्हां च, बहुत वड्डे दराज है। एक आ गया ये आर ओ वाला सिस्टम है। इसी मैं शीशा नूं कहता शीशा पा दी यार। ते आर ओ आपां वरतदे नहीं, पानी आपां धरती दे वरतदे। ये भी वधिया बने। एक आ गया तां उपर कॉर्नर, ये भी बहुत समान टिक जाता कुंजे। ये भी उवें खुलदा है डबल टाकी सिंगल वो नहीं खोल सकते। आ देखो आप आप चिमनी चिमनी का जुगाड़ पक्का किया। दूजे वो लाई सी पैप जी वो लै जाती सिट एक भड़ी लाई थी आप लाई भी है मेरी माला लेंदी नहीं इनू ਉਹ ਕਰ ਦਾਂਗੇ ਵਿੱਚ ਕਵਰ। ਅੱਜ ਪਹਿਲਾਂ ਆਹ ਕਲਰ ਦੀ ਲੈਮੀਨੇਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੋਈ ਸੀ, ਹੁਣ ਉਤਾਰ ਕੇ ਹੁਣ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਦਾ। ਇਹ ਆ ਗਏ ਉੱਧਰ ਲਾਸਟ ਦਰਾਜ। ਇਹ ਸਮਾਨ ਲਾ ਹੋਰ ਸਮਾਨ ਰੱਖੀ ਰੱਖੋ ਮਰਜ਼ੀ ਰੱਖੀ ਰੱਖੋ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦ ਆਟੋਮੈਟਿਕ। ਤੂੰ ਇਹਨੇ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਹੀ ਹੋਣਾ ਬੰਦ। ਤੇ ਜੀ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ, ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ। ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਆ ਵੀ ਨਵਾਂ ਆਈਟਮ ਲਿਆਂਦੀ ਪਾਣੀ ਵਾਲੀ। ਹਾਂ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਕਿਉਂ ਤਾਂ ਮਾਰਦੇ ਆ। ਹਾਂ ਤਿੰਨੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਇਹ ਚਾਹੀ ਜਾਂਦਾ। ਹਾਂ ਸਹੀ ਹੈ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਦੋਸਤੋ, ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਇਕ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਮੈਂਟ ਵਧੀਆ ਵਧੀਆ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ।